नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे अपने हिंदी टेक्निकल चैनल टेक इन्फॉर्मर CNG में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ बिंग के एक और ट्रिक के बारे में। तो इस ट्रिक के जरिए आप दोस्तों पता लगा सकते हैं कि आप कितने वर्ड पर मिनट टाइप कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ही देख सकते हैं आप bing.com ओपन हो चुकी है और यहाँ पे मुझे टाइप करना होगा टाइपिंग टेस्ट TYPING टाइपिंग TEST। टाइपिंग टेस्ट लिख के जैसे ही मैं सर्च करता हूँ तो जो पहला रिजल्ट आएगा वो इस तरह से होगा, टाइपिंग टेस्ट द लायन एंड द। तो दोस्तों इस तरह से आपको इंटरफेस दिखाई देगा जहाँ पे आपको स्पीड सबसे पहले मिलेगा 0 वर्ड पर मिनट, एक्यूरेसी 100% और स्कोर दोस्तों जो आपको मिलेगा वहाँ पे दिखा रहा है 0 एक्यूरेसी वर्ड पर मिनट। मतलब कि ये जो स्कोर जो आपको दिखा रहा है वो ये दिखा रहा है दोस्तों कि अगर सपोज कीजिए कि आप कुछ टेक्स्ट गलत करते हैं तो यहाँ पे स्पीड जो होगी वो वर्ड पर मिनट में जोड़ी जाएगी, लेकिन स्कोर में आपको नहीं जोड़ी जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आप बड़े आसानी से टेस्ट दे सकते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट दोस्तों ये 1 मिनट ऑटोमेटिकली सेलेक्टेड होती है, आप इसे चेंज करके टेस्ट दे सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल 15 सेकंड के लिए देने वाला हूँ और जैसे दोस्तों मैं 15 सेकंड करने के बाद से यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों मैं 15 सेकंड करने के बाद से यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट करता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये लायन वाज SLEPI स्लीपिंग इन हिज लेयर। तो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा अभी जो स्कोर है वो जो स्कोर है 28 वर्ड पर मिनट की है और आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरह से आप बड़ी आसानी से टेस्ट कर सकते हैं टाइपिंग टेस्ट। और मैं एक बार और करने वाला हूँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और मैं इस बार भी 15 सेकंड का ही रहने दे रहा हूँ और टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट करता हूँ। इट वाज द बेस्ट ऑफ टाइम, इट वाज द WR रोस्ट आप। तो दोस्तों इस बार आप देख सकते हैं कि मेरा टाइपिंग स्पीड जो है वो 40 एक्यूरेसी वर्ड पर मिनट है। मतलब कि इस बार मैं 40 वर्ड पर मिनट टाइप कर रहा था। तो दोस्तों इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आप कितने वर्ड पर मिनट टाइप कर पा रहे हैं केवल एक बार बिंग में सर्च किए टाइपिंग टेस्ट। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी। अगर और इस तरह से और इंटरेस्टिंग बिंग की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप और भी टेक्निकल चीज़ जानना चाहते हैं bing.com पे तो आप बड़े आसानी से नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मैं इसके बारे में और भी आप लोगों से बताऊंगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों एक लाइक तो बनता ही है। और अगर आपने हमारे चैनल को तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर कर लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।